कहा था कि हमारे एनिमल्स खो गए थे और पापा टोल ने हमारी मदद करके इन एनिमल्स को ला दिया था। अब वो बहुत गंदे हो चुके हैं। गजब बेइज्जती है। इसलिए हमको इनको नहलाना पड़ेगा। तो मैंने इनके लिए पूल पार्टी बनाई है। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या। फिर हम इनको नहलाते हैं। पहले जाएगा डायनासोर, फिर जाएगा लोयन, फिर जाएगा हिप्पोपोटामस, फिर जाएगा लायन, दूसरा लायन, फिर जाएगा एलिफेंट, फिर जाएगा ज़ेब्रा, और फिर जाएगा टाइगर। वैसे उसका नाम नहीं पता, आपको पता है तो गवर्नमेंट में जरूर बताना। और फिर जाएगा डायनासोर, ग्रीन डायनासोर। फिर हम इनको नहलाते हैं। हम इनको वाओ पूरे से नहलाते हैं। कितना अच्छा है। मजे से नहा रहे हैं ये लोग तो। मेरे को मजा आ रहा है। मैं जाएंगे पूल में। मैं जाऊंगा। मुझे जाना है। मेरे को जाना है। मेरे को जाना है। मेरे को जाना है। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। मेरे को जाना है। मेरे को जाना है। मेरे को जाना है। चलो हम दूसरे एनिमल्स को भी लाते हैं। पहले जाएगा ऑस्ट्रिच, ट्रिच। खड़ा क्यों नहीं है? वो क्यों नहीं है? एलिफेंट, फिर जाएगा गोरिल्ला, फिर जाएगा लोयन। चलो अब जाएगा ज़ेब्रा, और फिर जाएगा गोरिल्ला, एक और गोरिल्ला, फिर जाएगा डायनासोर। अरे वाह, इधर की रोड तो खाली हो चुकी है। तब इधर की रोड खाने वाली है, इधर की रोड खाली होने वाली है। चलो पहले हप्पू है। फिर जाएगा व्हाइट टाइगर, फिर एक और ऐसा जाएगा, फिर जाएगा डायनासोर का बेबी। चलो हम सावर चालू करते हैं। अरे वाह, बारिश का पानी है। ओहो, मजा आ रहा है। लगता है ये बारिश का पानी है। वाह क्या सीन है। चलो पूल में पुचक पुचक। लगता धक्का ना, धक्का मार। मजा आया। मेरे को भी डर लग रहा है। लगता है धक्का मारना पड़ेगा, लगता है आज धक्का। अरे वाह, सारे तो मजा आ रहा है। मेरे को भी आ रहा है। अरे वाह, मैंने नहा लिया। अरे सारे तो नहा रहे हैं मजे मजे से। ये तो नहा रहे हैं मजे से। अरे नहा के तो वो बाहर निकल गए। जब
हो गए, अंदर हो गए। अरे और यहाँ पर है, क्या छुपाई छुपाई खेलने थे। तो गाइस, आपको भी टॉयज के साथ खेलना पसंद है तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूले। बाय बाय। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय।